भाई जिन लोगों को बहुत ज्यादा खांसी हो रही है, वो बहुत ज्यादा दवाइयाँ खा रहे हैं, किसी भी दवाई से आराम नहीं मिल रहा, तो आप ये नुस्खा ट्राई करें। इंशाल्लाह 2-4 दिन के अंदर ही आपकी खांसी ऐसे गायब होगी कि आप हैरान रह जाएंगे। ज्यादा कुछ नहीं करना, बहुत आसान सा काम है, हर कोई कर सकता है और हर जगह कर सकता है। 2 अमरूद के पत्ते ले लीजिए और इसके साथ साथ 2 चुटकी दालचीनी की ले लीजिए। सुबह और शाम 1 गिलास पानी के अंदर उबालिए, जब पानी थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसको सुबह और शाम खाली पेट पीजिए। 2-4 दिन गुजरेंगे, आपकी खांसी चाहे खुश्क वाली हो यानी ड्राई खांसी हो या फिर बलगमी खांसी हो, दोनों के अंदर बहुत ज्यादा आराम आपको मिलेगा इंशाल्लाह। ये वीडियो ऐसे तमाम दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जो इस खांसी की तरफ से बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। अल्लाह ताला सारी बीमारियों से हमें महफूज